ज़िंदगी में अगर कामयाब होना है तो एक बात गांठ बांध लो। इस दुनिया में किसी से कुछ भी कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मंजिल को पानी है तो शांत रहो, शांत रह के मेहनत करो, अपनी दुनिया अपने तक रखो। किसी को उसके बारे में तब तक मत बताओ जब तक कि तुम उसे पा नहीं लेते। नहीं, तुम खुद सोच के देखो, किसी को बताने से भला तुम्हें क्या मिलेगा? नाम और शोहरत